असल अहम खबर शामिल करते हैं कोयटा बुलिसानी असम्बली में आपको बताते चले एक बार फिर एतम कदुसबल जिंजों के खिलाफ जमा करवाई जा रही है इससे कबल जा, जाम कमाल के खिलाफ एतम का वोट जमा करवाया गया था जिसमें उनको कामयाबी हुई और उसके अगेंस्ट कदुसबाजिंजो सामने आए थे आपको बताते चले एक बार फिर जाम कमाल और यार मोहम्मद रेंद की जानब से बयान सामने आया कि एक दफा फिर अब से कुछ देर के बाद बोस्तान इसम्बली में अदम एहतम दोबारा से जमा करवाई जाएगी कदूस कदुसबाजिजो के खिलाफ और बताते चले अराकिन इसम्बली और तमाम जमातों की मुशावरत से उनका ये कहना है कि मुमकिना तौर पर अब से कुछ देर के बाद अदम कदूस बजिजों के ख़िलाफ़ जमा करवा दी जाएगी और आपको बताते चलें कि अरकान इसम्बली का कहना है कि कदूस वजिजों के ख़िलाफ़ जो अदम एतम जमा करवा दी जाएगी उसमें वोटिंग नंबर्स गेम की बात करें तो जाम कमाल और यार मोहम्मद रिंद का कहना है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं आपसे कुछ यार मोहम्मद रिन का और जम कमाल का कहना है कि अब से कुछ देर के बाद कदूस बजिंजों के खिलाफ अदम अहतमान जमा करवा दी जाएगी और जबकि हकूमती अरकान की तरफ से अगर बात की जाए तो उनका कहना है कि उनके खिलाफ ये अदम अहतमा कामयाब नहीं होगी आपको बताते चलें बुलिस्तान में बलिस्तान नेशनल पार्टी जो कि ऑलरेडी मुशावरत और एज वेल एज़ आ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत में आपको बताते चलें वो चौदह अरकान हैं और अब सारा नंबर गेम उन्हीं पर है अब से कुछ देर के बाद सारी अपडेट सामने आएंगी और आपको बताते चलें पाकिस्तान में एक बार फिर चेंज आने वाला है अब देखते हैं कुछ देर के बाद